अस्सलाम वालेकुम, मैं अब्दुल्ला फ्रॉम मोटर शोटो। आज मैं आपके लिए एक नई प्रोडक्ट लेके आया हूँ जो कि एक्रापोवी का कार्बन फाइबर एग्जॉस्ट है। काफ़ी हैवी वेट एग्जॉस्ट है और ये आप किसी भी मोटरसाइकिल में फ़िट कर सकते हैं। 125 सीसी से लेके 1000 सीसी तक। इसकी मेटल की इसकी फिटिंग इसके साथ आती है और ये डीबी कलर के साथ आता है, जिसमें आप साउंड हाई या लो कर सकते हैं। किसी भी मोटरसाइकिल में इजीली इंस्टॉल कर सकते हैं। बेहतरीन किस्म की इसकी बिल्ड क्वालिटी है और इसका बहुत ज़बरदस्त साउंड भी है। ऑर्डर प्लेस करने के लिए हमारा दराज स्टोर विजिट करें या हमारा फेसबुक पेज ज्वाइन करें। लिंक इन डिस्क्रिप्शन। थैंक यू। अल्लाह हाफिज़।